इसे बोलते हैं मैगजीन। इसको डालते इधर ऐसे, और इसको बोलते हैं ट्रिगर। इस पे ऐसे उंगली रखी और तान दिया जिस पे तानना है, ट्रिगर दबाया और खेल खत्म। चला यार, मेरी गर्लफ्रेंड के साथ प्रैंक करते हैं। तू उसे लालच दे के पटाने की कोशिश करी, देखते हैं क्या करती है। चल ठीक है। हेलो। हाँ बोलो। यार तुम कब तक उस अली के साथ खटारा बाइक पे घूमते रहोगी? मैंने न्यू गाड़ी ली है, आज रात को हम दोनों चलें गाड़ी पे डेट हाँ पे? चलते हैं, लेकिन अगर उसे पता चल गया तो? नहीं, उसे नहीं पता चलेगा। चलो मिलते हैं रात को। क्यों खुदा तूने मुझे ऐसा ख्वाब दिखाया जब हकीकत। कराची के लिए कि तुम उसके शहर को दो बातों से पहचान लेना। क्या अच्छा शेर है भाई। तुम उसके शहर को दो बातों से पहचान लेना, कि गलियां साफ हैं और लोग उर्दू बोलते हैं। ओ यारो कैसे हो यार? उधर ही देखी जा रहे हो, क्या है उधर? यार तू बच्ची चेक कर। भाई लड़की को उस नजर से देखो कि वो अपने बाल ठीक करे, दुपट्टा नहीं। मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला। तुझे प्यार किया तो तू ही बता, हमने क्या कोई जुर्म किया, और जुर्म किया है तो भी बता, बेजुर्म के जुर्म की क्या है सजा। कुछ आए थे मेरे दुश्मन मुझे डराने, मेरे यारों ने उनकी जमीन हिला दी। कुछ आए थे मेरे दुश्मन मुझे डराने, मेरे यारों ने उनकी जमीन हिला दी। और जब जब आई उस बेवफा की याद, कमीनों ने शराब पिला दी। ट्रिगर पे उंगली रखने वाला हर कोई शूटर नहीं होता, लड़की पे हाथ डालने वाला हर कोई मर्द नहीं होता, और अपन की औकात अपन को चाहने वालों के अलावा और कोई समझ नहीं। जो खत तुझे वो तेरी याद में। देख चिमकांडी, अभी तूने मेरे को प्रपोज किया, फिर मैं तेरे को हाँ कर दूंगा, फिर हम में प्यार हो जाएगा, फिर बाबू पुच्चू मुच्चू होगा, फिर ना मेरे खर्चे स्टार्ट होने लग जाएंगे, फिर मेरी ना एक टाइम पे जेब खाली हो जाएगी, फिर मैं तेरे को शॉपिंग नहीं ले जा पाऊंगा, फिर मैगी फैगी नहीं ले जा पाऊंगा, फिर तू मेरे सर पे रोने लग जाएगी, फिर तू मेरे से ब्रेकअप कर लेगी, फिर मैं कबीर सिंह बन जाऊंगा, दारू वारू पीने लग जाऊंगा, फिर मेरे दोस्त भी मुझे चिढ़ाने लग जाएंगे कि भाई तेरा कट गया। वो मुझे नहीं चाहिए बहन, आप जाइए। सिंगल पसंद हिम्मत आ तो सामने आ। जहाँ तू खड़ा है वहाँ गर्मी ज्यादा तो नहीं? क्यों? जब हम आएंगे गर्मी थोड़ी बढ़ जाएगी। असली है ओ गोले धारावी से कराची, रिक्शा से फरारी, नुसरत का तुम मुझसे प्रॉमिस करो मेरे अलावा किसी और को नहीं पटाओगे? बिल्कुल नहीं पटाऊंगा बेबी, बिल्कुल नहीं। ओह सो स्वीट। अरे सम्राट भाई क्या हो गया, रो क्यों रहे हो? वो तो कितना प्यार करती है तुमसे। प्यार तो करती है ठीक है, पर मुझे रोना इस बात पे आ रहा है, उसने मुझे इस काबिल समझा कि मैं और भी पटा सकता हूँ। हम कुत्तों से बात नहीं करते।